नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर वांट में। और देखिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा एक और नोटिस जारी किया गया। कब? तो 26 अक्टूबर 2021 को। क्या है नोटिस? देखिए, विज्ञापन संख्या 06060114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा पर 2014 में नए सफल अभ्यर्थियों के लिए दिनांक 18 अक्टूबर 2021 को आयोजित मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम हर्तांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा दिनांक 30 अक्टूबर 2021 के बाद किसी भी तिथि को पटना स्थित परीक्षा केंद्र में आयोजित की जाएगी। टंकन या आशुलेखन जांच परीक्षा हेतु योग्य अभ्यर्थियों की सूची संलग्न है। ठीक है, देखिए, जिनका मेंस 18 अक्टूबर को हुआ था, 18 अक्टूबर को जिनका भी मेंस हुआ था 18 अक्टूबर 2021 को, उनका 30 अक्टूबर 2021 के बाद से कभी भी टाइपिंग किया जा सकता है और स्टेनो लिया जा सकता है। ठीक है, अगर आप इस तरह से आप आयोग की वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहें। ठीक है, अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अत्यंत सूचना हेतु आयोग की वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहेंगे एवं अल्प अवधि की सूचना पर ही परीक्षा में भाग लेने हेतु तैयार रहेंगे। मतलब ये आप बाद में नहीं कह पाएंगे कि हम मतलब टाइम नहीं दिया गया हमें तैयारी के लिए, चाहे कुछ भी है। बहुत जल्द ही नोटिस देकर और आपके एग्जाम कराई मतलब की जाएगी। ठीक है, उसके अलावा देखिए, जो जून में टाइपिंग हुई थी बच्चों के लिए, सेम उसी नोटिस को यहाँ पर लगा दिया है कैसे कैसे होगा। और जो इनका नहीं हुआ था, देखिए इनका रोल नंबर है टोटल 126 लोग है जो इनका जिनका टाइपिंग और स्टेनो होने वाला है। ठीक है, तो इन 126 लोगों को टाइपिंग और स्टेनो देना होगा। ठीक है, तो मुझे लग रहा है कि शायद एक ही शिफ्ट में हो जाएगा, तो फिर एक ही सेंटर पे किसी भी मतलब कहीं भी वो कराए, मतलब 126 लोगों का टाइपिंग और स्टेनो होगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये मतलब जित नोटिस आया उसको अच्छे तरह से आप समझ गए होंगे। अगर कोई भी डाउट है या फिर बिहार से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं या फिर कोई और प्रश्न आपके मन में है तो उसको बताइए, हम आपके सामने उसको लेकर डिस्कस करेंगे और चीज़ें आपको क्लियर हो जाएगी। थैंक यू, ऑल द बेस्ट।